आसमान में उड़ते पक्षियों को देखकर हर किसी को सुकून और शांति का एहसास होता है। धरती पर पक्षियों की कई हजार प्रजातियां मौजूद हैं, जो अपनी अलग खासियत और रंगों के लिए जानी जाती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पक्षियों की कुछ प्रजातियां आसमान में उड़ नहीं सकती? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। धरती पर पक्षियों की कुछ ऐसी प्रजातियां भी अस्तित्व में हैं, जो दूसरे पक्षियों की तरह आसमान में उड़ान नहीं भर सकती, बल्कि दूसरे जीवों की तरह जमीन पर रहकर अपना जीवन यापन करती हैं। न्यूजीलैंड में ऐसे कई पक्षी मौजूद हैं जो उड़ते नहीं हैं। हालांकि मांसाहारी शिकारियों की संख्या बढ़ने के कारण जमीन में रहने वाले ये पक्षी विलुप्ति की कगार पर हैं। तो आइए जानते हैं आसमान में न उड़ने वाले पक्षियों के बारे में। ग्रीब। दक्षिण अमेरिका में पाया जाने वाला ग्रीब पानी में बेहतरीन डाइविंग मारने के लिए जाना जाता है। मीठे पानी में रहने वाला ये पक्षी हवा में उड़ान भरने में सक्षम नहीं है। ग्रीब की औसत लंबाई 23.5 सेंटीमीटर या उससे अधिक होती है, जबकि वजन 1.7 किलोग्राम तक हो सकता है। इस प्रजाति के ज्यादातर पक्षी बेहतरीन तैराक और गोताखोर होते हैं या पानी में अलग अलग तरह के करतब दिखाते हैं। ग्रीब छोटी मछलियों और जली कीड़ों को खाकर जिंदा रहते हैं। इनके पैर लंबे और मजबूत होते हैं और ये पानी के बाहर बहुत ही कम दिखाई देते हैं। चूंकि ग्रे ग्रीब उड़ नहीं सकते, इसलिए शिकारियों से बचने के लिए ये पानी में गोते लगाते हैं। ये अपने छोटे पंखों का इस्तेमाल करके ज्यादा दूरी तक दौड़ सकते हैं। एम्परर पेंगुइन। पेंगुइन की सभी प्रजातियों में से एम्परर पेंगुइन शारीरिक रूप से सबसे लंबे और भारी होते हैं, जो अंटार्कटिका के मूल निवासी हैं। इनकी लंबाई 122 सेंटीमीटर और वजन 22 से 45 किलोग्राम तक होता है। 20 साल तक जीवित रहने वाली एम्परर पेंगुइन उड़ान भरने में सक्षम नहीं है। इनके शरीर का पिछला भाग काला, आगे का हिस्सा सफेद, गर्दन पीली और मुंह ब्लैक रंग का होता है। एम्परर पेंगुइन आहार के रूप में मछली, क्रिल और स्क्विड को खाता है। यह शिकार करने के लिए ठंडे पानी में 535 मीटर की गहराई में 20 मिनट तक गोते लगा सकता है। यह एक सामाजिक पक्षी है जो दिन और रात दोनों समय एक्टिव रहता है। जनवरी से मार्च के बीच महासागरों में दूर दूर तक पेंगुइन ही नजर आता है। फ्लाइटलेस कॉर्मोरेंट। फ्लाइटलेस कॉर्मोरेंट को गैलापागोस कॉर्मोरेंट के नाम से भी जाना जाता है, जो इक्वाडोर के गैलापागोस आइलैंड पर पाई जाती है। यह एकमात्र ऐसी कॉर्मोरेंट है जो हवा में उड़ नहीं सकती। फ्लाइटलेस कॉर्मोरेंट की औसत लंबाई 89 से 100 सेंटीमीटर तक होती है, जबकि वजन 2.5 किलो से 5 किलोग्राम तक होता है। यह विलुप्ति की कगार पर खड़ी पक्षी की एक प्रजाति है। फ्लाइटलेस कॉर्मोरेंट के पंख शरीर से लगभग 1/3 आकार के होते हैं। इसके पैर मजबूत होते हैं, जो पानी में आसानी से रास्ता खोज लेते हैं। फ्लाइटलेस कॉर्मोरेंट मछली, छोटे ऑक्टोपस और दूसरे समुद्री जीवों का शिकार करता है। यह प्रजाति समुद्र तल से 200 मीटर के दायरे में ही निवास करती है। लंबे पंख होने और लाख कोशिश करने के बाद भी ये पक्षी हवा में नहीं उड़ पाता। ग्रेटर रिया। उड़ान न भर पाने वाले पक्षियों की लिस्ट में दक्षिण अमेरिका का मूल निवासी ग्रेटर रिया भी शामिल है, जो विशाल शरीर होने की वजह से हवा में नहीं उड़ सकता। ग्रेटर रिया अमेरिका के अलावा ब्राजील, बोलिविया, अर्जेंटीना और पैराग्वाय में पाया जाता है। बड़े पंखों वाला यह पक्षी झुंड, खुले मैदानों और खेतों में घूमना पसंद करता है। यह खेतों में बड़ी हुई फसलों में छिपने के लिए जाने जाते हैं। ग्रेटर रिया की औसत लंबाई 127 से 140 सेंटीमीटर और वजन 20 से 27 किलोग्राम तक होता है, जबकि इनका जीवन काल 10 साल होता है। इस प्रजाति का नर कई मादाओं के साथ संबंध बना सकता है और एक विशाल घोंसले का निर्माण करता है, जिसमें मादा अंडे देती है। इसके बाद खुद नर अपने अंडों को सेकता है और उनके फूटने तक घोंसलों में ही रहता है। एमू। शारीरिक लंबाई के हिसाब से एमू दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जीवित पक्षी है, जो शुतुरमुर्ग का करीबी रिश्तेदार है। एमू ऑस्ट्रेलिया का मूल निवासी है और वहां का सबसे बड़ा देशी पक्षी माना जाता है। भूरे रंग, लंबी गर्दन और मुलायम पंखों वाला एमू हवा में उड़ान नहीं भर सकता। इसकी शारीरिक लंबाई 1.9 मीटर तक हो सकती है। खतरे की स्थिति में यह जरूरत पड़ने पर एमू 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। यह विभिन्न प्रकार के पौधों और कीड़ों को खाता है। एमू कई हफ्तों तक बिना खाना खाए रह सकता है, लेकिन इन्हें बार बार प्रचुर मात्रा में पानी पीने की जरूरत होती है। तो ये ऐसे पक्षी थे जिनके पंख तो होते हैं, लेकिन ये हवा में उड़ नहीं सकते।
आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।